हेलो फ्रेंड्स, ये आप बोर्ड देख रहे हैं कि मेरे पास लैपटॉप एसर का है जो कि नो पावर है, नो पावर नो डिस्प्ले है, डेड की कंडीशन में है। तो आइए चलिए इसको खोल के देखते हैं बोर्ड में क्या दिक्कत है क्या नहीं, तो फिर चेक करते हैं। आपसे शेयर करूँगा मैं कि क्या दिक्कत थी इसमें क्या नहीं। थोड़ा बहुत आपको भी पता होना चाहिए कि इसमें क्या सिग्नल कैसे चेक करना है कैसे नहीं चेक करना, तो फिर आसानी हो जाती है थोड़ी सी। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी और आपको सपोर्ट मिल रही होगी लैपटॉप ठीक करने में। तो दोस्तों ये मैंने बोर्ड ओपन कर लिया है। तो बोर्ड ओपन करने के बाद जब मैंने इसमें फ़िज़िकल चेक किया, फ़िज़िकल चेक करने के बाद तो मेरी निगाह इस सॉकेट पे गई, यूएसबी सॉकेट पे। तो ये देख सकते हैं कि आप ये बर्न है, ये टूटा हुआ है। इसकी जो 2 पिन सीधी हैं, 2 पिन ये ग्राउंड के साथ अटैच है। जो ये मेरे साथ एक स्क्रैप बोर्ड पड़ा है इसके साथ का सेम टू सेम। तो इसमें कंडीशन क्या होनी चाहिए, इसमें कंडीशन इसकी जैक की ऐसी होनी चाहिए। ये यूएसबी जैक है, ये यूएसबी जैक इस तरह का होना चाहिए। लेकिन इसमें से जो बोर्ड है ये प्लास्टिक निकल चुका है, और निकलने के बाद क्या हुआ, ये इसकी 2 पिन है जो ग्राउंड से अटैच हो गई हैं। तो इसको पहले हटाएंगे, हटाने के बाद फिर इसका चेक करेंगे कि इसमें यही दिक्कत थी या कोई और दिक्कत थी। तो गाइज़ ये आप देख सकते हो कि ये मैंने जो ग्राउंड से अटैच थी 2 पिन, तो इसको मैंने हटा के ऊपर कर दिया है। ऊपर करने के बाद इसका मैं एक बार आपको चेक करवा दूं कि ये बोर्ड ऑन हो चुका है। ये देखिए लोड भी बढ़ चुका है, पहले 4 था अब 26 है। और ऑन करेंगे इसको तो ये बोर्ड ऑन हो चुका है। ये आप लोड देख सकते हो, बोर्ड ऑन हो चुका है। तो इस जैक को पहले रिप्लेस करते हैं, रिप्लेस करने के बाद आपको स्क्रीन पे इसका डिस्प्ले दिखाऊंगा मैं। तो गाइज़ हम इसको चेंज कर रहे हैं। चेंज करने के लिए पहले इसको क्या होता है कि अगर आसानी से चेंज करना हो आपको जैक, तो सबसे पहले इसकी सारी पिन जो है शोल्ड कर लो आयरन की मदद से। तो इसको सबको शोल्ड कर दो, तो क्या है ना, ये हीट से आसानी से उखड़ जाएगा। अगर आप पहले हीट लगाओगे तो ये ज़्यादा हीट मांगेगा और फिर इसको टाइम भी लगेगा और बोर्ड जलने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए मैं पहले इसको आयरन की मदद से शोल्ड कर देता हूँ और फिर इसको मैं उखाड़ता हूँ, तो फिर ये आसानी से उखड़ जाता है। ये देखिए गाइस, शोल्ड करने के बाद ये कितनी आसानी से बाहर आ गई। इसको मैं भी शोल्ड तो ये मेरे पास इसके साथ का सेम बोर्ड पड़ा है, तो मैं उसी में से निकाल के लगाऊंगा इसको। पहले वैसे ही प्रोसेस करेंगे।
इसको आयरन की मदद से शोल्ड करेंगे। शोल्ड करने के बाद इसको हटाएंगे। तो ये भी आसानी से निकल चुका है और इसको साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद इसको इस पे लगाएंगे। प्रॉपर बैठ चुका है। तो सफाई से काम करने का यही तरीका होता है कि फिटिंग है ना जो बहुत अच्छी आती है। तो ये लग चुका है, इसकी सफाई की बारी है। गाइस ये मैंने इसको चेंज कर दिया है और ये पुराने बोर्ड से निकाल के लगा दिया। तो इसका मैं आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले भी चेक करवाता हूँ। तो चलिए गाइस आपको मैं डिस्प्ले दिखाता हूँ कि ये बोर्ड प्रॉपर ऑन हो चुका है और डिस्प्ले भी इसका आ चुका है। ये देखिए, ये मैंने USB कीबोर्ड भी लगा लिया है। कीबोर्ड भी वर्किंग है। तो अगर कोई भी लैपटॉप आए तो डेड की कंडीशन में या नो डिस्प्ले की कंडीशन में सबसे पहले उसमें फ़िज़िकल चेक करो। फ़िज़िकल चेक करने के बाद ही उसमें कुछ काम करने की कोशिश करो जितनी आपको नॉलेज है। ऐसे ही बोर्ड को फ़िज़िकल चेक करने से पहले ही बोर्ड का ये उखाड़ दो वो उखाड़ दो तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो बोर्ड में गड़बड़ हो जाती है।